क्या बताइए क्या हुआ अभी? वो बुलेट तेज गई है। बहुत तेज गई है ना? यस सर, आवाज बहुत तेज से आई थी। बहुत तेज से आवाज़ आई है ना? यस सर। इसकी आवाज़ बहुत ज़्यादा तेज थी। बुलेट यस सर। हाँ, हाँ परेशान करने के लिए ऐसा लग रहा था, परेशान कर रहे हैं ना? हाँ यस सर। हाँ ठीक है, पकड़े जाएंगे सब लोग परेशान। बहुत ही तेज थी आवाज, इससे भी तेज थी। इससे भी तेज थी ना? यस सर। एकदम घर के पास करके गए ना? ठीक है। हाँ